वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। अक्सर हम लोगों को सर्दी, खांसी, गला बैठ जाना, सोर थ्रोट इस तरह की प्रॉब्लम होती है और हम पहला जो काम करते हैं कफ सिरप खरीदते हैं और उस कफ सिरप का हम इस्तेमाल करते हैं जो कि केमिकल से बना हुआ होता है, जबकि हम बड़े नेचुरल वे में इन चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। वैसे भी मैंने अपने एक एपिसोड में आपको बताया है कि ये जो सर्दी, खांसी वगैरह होता है ये फ्रेंडली डिजीज़ होती है। ये हमारे शरीर से गंदगी को बाहर निकालने के लिए आई हैं। आप इस तरह का कफ सिरप लेके अपने शरीर के अंदर उस गंदगी को दबा देते हैं, तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उसकी जगह में एक कफ सिरप बनाना मैं आज आपको सिखाता हूँ, नेचुरोपैथिक कफ सिरप, जो आप घर पे ही बना सकते हैं और बिल्कुल आसान है इसको बनाना। इसके लिए आपको क्या करना है, 4 कप पानी ले लेना है। इस 4 कप पानी में आपको 1 चम्मच लौंग को हल्का सा कुचल के कोर्सली ग्राइंड करके 1 चम्मच लौंग डाल देनी है। 1 चम्मच ही आपको इसमें काली मिर्च डाल देनी है। 1 चम्मच इसमें आपको दालचीनी डाल देनी है। आधा चम्मच इसमें आपको डाल देना है हल्दी का पाउडर। 2 चम्मच इसमें डाल देना है आपको ड्राई जिंजर पाउडर यानी कि सौंठ का पाउडर, और साथ में 2 चम्मच डाल देना है मुलेठी। ये सब डालने के बाद इसको बॉईल करना है, बहुत अच्छी तरह से बॉईल कर लें। आप इसमें 1 चम्मच आंवले का पाउडर डाल देंगे तो और भी ज़्यादा ये इफेक्टिव हो जाता है। इसको अच्छी तरह से बॉईल करना है, तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये पानी 4 कप से 1 कप ना रह जाए। जब ये पानी 1 कप रह जाएगा तब इसको छान लेना है। छान के इसको ठंडा होने देना है और ठंडा होने के बाद इसमें 1 कप ही आपको शहद मिला देना है और इसको मिक्स करके एक कांच की बोतल में आप भर के रख लें। जब भी आपको सर्दी, खांसी, कफ इस तरह की प्रॉब्लम आती है, 2-2 चम्मच ये जो सिरप हमने बनाया है इसका आप 4 बार प्रयोग करें दिन में, सुबह, दोपहर, शाम, रात 4 बार आप इसका प्रयोग करें। 2 से 3 दिन के अंदर आप देखेंगे कि जो भी रेस्पिरेटरी से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम थी बिल्कुल पूरी तरह से बिना किसी केमिकल के ठीक हो जाएंगी और ये गंदगी को अंदर दबाएगा नहीं बल्कि गंदगी को बाहर निकाल देगा। और जो भी वायरस, इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण ये प्रॉब्लम आती है तो इन्फ्लुएंजा जो वायरस होगा उसको भी ख़त्म कर देगा। तो अगली बार से नो टू कफ सिरप, मेक योर ओन नेचुरोपैथिक कफ सिरप। इसी तरह की रोचक जानकारी के लिए मिलता हूँ अगले एपिसोड में। हमारी कामना यही है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें। हमसे मिलने के लिए क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।